हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज है मेरे पास अपाची 200 BS4 मॉडल, जैसा कि आप देख सकते हैं। एंड इसमें थोड़ा सा काम है। इसका जो चेन एंड स्प्रॉकेट सेट है ये पूरा का पूरा ख़त्म हो चुका है, बिकॉज बाइक चल चुकी है लगभग 30,000 किलोमीटर। एंड जो चेन स्प्रॉकेट होता है उसका लाइफ होता है समवेयर अराउंड 25,000 किलोमीटर्स। तो आप देख सकते हैं इसका हाल एज यू कैन सी। तो इसको चेंज करा लेना ही सही रहेगा, बिकॉज इसमें थोड़ा सा नॉइज़ भी आ गया है। एक बार मैं आपको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। ये जो सामने वाला स्प्रॉकेट है उसमें से थोड़ा ज़्यादा ही आवाज़ आ रहा है। एक बार फ्रंट स्प्रॉकेट को चेंज भी किया गया था, जो छोटा वाला स्प्रॉकेट होता है, बट वो कुछ दिन चला, उसके बाद फिर से नॉइज़ आ गया है। तो इसको हम लोग चेंज करने वाले हैं अभी। एंड नए सेट का प्राइस क्या है सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जल्दी से कर लो। तो चलिए जल्दी से चलते हैं मैकेनिक के पास एंड इसका चेन एंड स्प्रॉकेट सेट चेंज करवाते हैं। हाँ, आवाज़ तो आ रहा सामने से। तो बाइक चल चुकी है 32,000 किलोमीटर्स। एंड अभी बाइक में हम लोग चेन स्प्रॉकेट चेंज करवाने वाले हैं। अभी तक बाइक में कोई भी दिक्कतें नहीं थी। एज इन हार्डवेयर की बात करें तो TVS की बिल्ड क्वालिटी की तारीफ़ तो यहाँ पर करनी ही पड़ेगी। अभी चेन स्प्रॉकेट पुराना हो गया है तो थोड़ा डाउन शिफ्ट में मुझे दिक्कत हो रही है। एंड थर्ड फोर्थ गियर में थोड़ी ज़्यादा ही आवाज़ करती है इसकी चेन। तो जल्दी से चलते हैं, स्प्रॉकेट को चेंज कराते हैं एंड देखते हैं बाइक का परफॉर्मेंस में क्या डिफरेंस आता है। उतना ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं आने वाला है, बिकॉज हम लोग इसका स्टॉक स्प्रॉकेट ही लगाने वाले हैं। अगर हमें टॉप एंड चाहिए होता तो हम छोटा स्प्रॉकेट लगाते। एंड अगर हमें थोड़ा सा ज़्यादा टॉर्क चाहिए होता, थोड़ा सा ज़्यादा एक्सेलरेशन चाहिए होता तो हम ड्यूक का स्प्रॉकेट लगा सकते थे। बट जो TVS अपाचे का स्प्रॉकेट आता है 200 में, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है। टॉप एंड एक्सेलरेशन दोनों अच्छा प्रोवाइड कर देता है। सो हम स्टॉक स्प्रॉकेट ही लगवाने वाले हैं इस मोटरसाइकिल में। तो चलते हैं अब मैकेनिक के पास। ये रहा चेन स्प्रॉकेट सेट हमारा एंड इसमें MRP है 3101 रुपीज़, जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे। एंड मैन्युफैक्चर्ड ईयर आप देख सकते हैं यहाँ पे 9/2021। सो अब इस बाइक में लगने वाला है ये चेन स्प्रॉकेट प्रेस।
चेन एंड स्प्रॉकेट का पूरा सेट हमने चेंज करवा लिया है एंड हम लोग आ भी चुके हैं बाइक को लेकर के। अब थोड़ा सा चला करके देख रहे हैं तो बाइक पहले से बहुत ज़्यादा स्मूथ चल रही है, गियर शिफ्ट्स भी बहुत आसानी से हो रहे हैं एंड कोई भी नॉइज़ नहीं है चेन की ओर से। तो एक बार रुक के भी मैं आपको दिखा दूँगा एंड प्राइसिंग वगैरह सब कुछ मैं आपको बताता हूँ। ये बिल्कुल नया चेन स्प्रॉकेट सेट है तो प्राइसिंग भी थोड़ी सी हाई है। अब थोड़ी सी ऑफ रोडिंग। हाँ तो ये रहा नया चेन स्प्रॉकेट का सेट एंड आप देख सकते हैं अभी पूरा ग्रीस लगा हुआ है इस पर। तो एक बार मैं आपको व्हील घुमा के भी दिखा देता हूँ, कोई आवाज़ नहीं है चेन की ओर से। न्यूट्रल। सो अब आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा स्मूथ है ये एंड जो फ्रंट में से साउंड आ रहा था कोई साउंड नहीं है अब। गियर शिफ्ट्स भी बहुत अच्छे हो रहे हैं एंड पीछे का जो टायर वगैरह है वो हमने खोल दिया है अब, तो बाइक का लुक बहुत ज़्यादा अच्छा आ रहा है। सो TVS अपाचे का चेन एंड स्प्रॉकेट सेट अगर आपको चाहिए होगा तो आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हैं। एंड ये जो डिकैल्स आप देख रहे हैं मोटर स्पोर्ट के जो पिस्टन ग्राफिक्स की ओर से हैं, तो ये इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको बाय करना होगा तो आप बाय कर सकते हैं। ये वाले स्टिकर्स एंड ये वाले। सो काफ़ी कूल लग रही है बाइक एंड कलर स्कीम से भी मैच कर रही है। सो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। एंड चेन स्प्रॉकेट के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए होगा तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं अगले व्लॉग में। टिल देन राइड सेफ, राइड हार्ड एंड बाय बाय।